तो फ्रेंड्स आप सभी का ना एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ को 500% तक कैसे बढ़ाइएगा। जी हाँ गाइज, अगर आपका फ़ोन पुराना पड़ गया है या फिर नया ही फ़ोन है लेकिन उस फ़ोन के स्पीकर का आवाज़ ना बहुत ही कम हो गया है, आपको ऐसा लगता है कि अब हम अपने फ़ोन में नया स्पीकर डलवाएं, तो आप अपने फ़ोन में नया स्पीकर डलवाने से पहले इस वीडियो को बारीकी से और लास्ट तक देख लीजिएगा। तो आप भी अपने मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ को ना 500% तक बढ़ा पाइएगा। दोस्तों आप अपने फ़ोन में कोई गाना सुनते हैं, मूवीज़ देखते हैं, लेकिन आप यहाँ पे ना अपने आवाज़ मोबाइल की आवाज़ से संतुष्ट नहीं है, बहुत ही कम आवाज़ आता है, तो वीडियो को ध्यान से और बारीकी से देखते रहिए, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको दो तरीका बताने जा रहा हूँ। इन दोनों तरीका से आप अपने मोबाइल की आवाज़ को 500% तक रियर में आप बढ़ा सकते हैं। तो अब चलेगा जी, बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताने जा रहा हूँ अपने मोबाइल की सेटिंग की मदद से आप अपने मोबाइल की आवाज़ को कैसे 500% तक बढ़ा पाइएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों साउंड एंड इफेक्ट वाला सेक्शन है, इस पर चले जाना है। ठीक है, साउंड एंड वाइब्रेशन वाला सेक्शन पे अब नीचे की ओर स्लाइड करना है। नीचे की ओर स्लाइड करने के बाद दोस्तों यहाँ पे साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट नाम का सेटिंग मिलेगा। तो गाइस यहाँ पे आने के बाद साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट नाम का सेटिंग है, जिस पे आपको चले जाना है। इस पे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे एडेप्ट साउंड है, जिसको आपको क्या करना है, ऑन करना है, ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद दोस्तों इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने का दोस्तों यहाँ पे 3 ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। इन तीनों ऑप्शन में आपको चेक करना है कि कौन सा ऑप्शन से हमारे फ़ोन का आवाज़ बढ़ा है। लाइक यहाँ पे अगर 30 ईयर ओल्ड लिखा हुआ है तो आपका फ़ोन का आवाज़ जैसे कि 100 यहाँ पे 70% तक था, तो अब यहाँ पे 100% हो जाएगा। ठीक है, और उसके बाद दोस्तों और भी आवाज़ चाहिए तो यहाँ पे 60 ईयर ओल्ड पे डाल दीजिएगा। उससे भी ज़्यादा आवाज़ आपको चाहिए तो यहाँ पे 60 ईयर ओल्ड पे डाल दीजिएगा, इस वाले ऑप्शन पे। ठीक है, इस वाले ऑप्शन पे डालने के बाद अब आपके फ़ोन का आवाज़ ना यहाँ पे 500% तक बढ़ गया होगा। ठीक है, अब कोई भी गाना सुनिए, मूवी देखिए या कहीं किसी से कॉल पे बात कीजिए, आपके मोबाइल का स्पीकर का आवाज़ अब 500% तक बढ़ चुका है। ठीक है, ये सेटिंग है। अब आपको क्या करना है, बैक आना है और दोस्तों यहाँ पे आपको ये सेटिंग पे और ऑन करके रखना है साउंड एंड यहाँ पे मीडिया एंड कॉल पे, ताकि आप बात भी कीजिएगा किसी से तो यहाँ से जो आवाज़ निकलता है वो भी आपका 500% तो बढ़ा होना चाहिए। तो ये तो पहला सेटिंग था जो मैं आपको बताया, मोबाइल की सेटिंग की मदद से आप अपने मोबाइल की आवाज़ को बढ़ा सकते 500% तक। लेकिन अगर आपके मोबाइल में ये सेटिंग नहीं दिया हुआ है तो अब आप अपने मोबाइल की आवाज़ को कैसे बढ़ाइएगा। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, अपने मोबाइल के प्ले स्टोर को ओपन करना होगा। ठीक है, प्ले स्टोर को ओपन करना होगा। प्ले स्टोर में ओपन करने में दोस्तों आपको सर्च करना होगा यहाँ पे साउंड बूस्टर, ये लिखा आपको यहाँ पे सर्च करना होगा, साउंड बूस्टर ये लिखना है। ये लिखा आप सर्च कीजिएगा, आपके मोबाइल में ये एप्लीकेशन आ जाएगा। सिंपल तरीका, इसको इंस्टॉल करना है, ओपन करना है। ओपन करना है देन यहाँ पे आपको लेटर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे सेटिंग है, जिस पे आपको चले जाना है। यहाँ पे मैक्सिमम अलाउड बूस्ट है, इस पे क्लिक करना है। देन यहाँ पे 60 ईयर पहले से 60% पे टिक लगा हुआ है, अब यहाँ पे आप 70% पे टिक लगा सकते हैं। 80% पे आप अपने मोबाइल में कोई गाना बजा दीजिए और उसका दोस्तों आप चेक कीजिए कि हमारे फ़ोन में कितना आवाज़ होना चाहिए, और ये 100% कर दीजिएगा ना तो आपका मोबाइल का स्पीकर का आवाज़ 500% से भी ज़्यादा आवाज़ देगा। जी हाँ गाइस, मैं सच बता रहा हूँ, ये 500% तक से भी ज़्यादा आवाज़ ये 100% पर देगा। ठीक है, तो आई होप दोस्तों आप समझ गए होइएगा कि आप अपने मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ को कैसे बढ़ाइएगा। दो तरीका मैं बताया हूँ, एक तो मोबाइल की सेटिंग की मदद से और दूसरा अपने एप्लीकेशन की मदद से। तो आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। तो चलिए दोस्तों फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।